जानलेवा कफ सिरप एमपी। राजस्थान में अब तक 14 बच्चों की मौत। छिंदवाड़ा में कफ सिरप लिखने वाला डॉक्टर प्रवीण सोनी गिरफ्तार। तमिलनाडु की फार्मा कंपनी पर एफआईआर दर्ज। आज केंद्र की राज्यों के साथ बड़ी बैठक। यूपी के हापुड़ में धार्मिक आयोजन के दौरान भिड़े दो समुदाय। पथराव और मारपीट के बाद गांव में तनाव का माहौल। महाराष्ट्र के बुल्ढाना में भी शोभा यात्रा पर फेंके गए पत्थर। बिहार चुनाव की तैयारियों के आज दूसरे दिन भी समीक्षा। पुलिस और प्रशासनिक अधिकारियों के साथ आज चुनाव आयोग का मंथन। नीतीश कुमार कल पटना मेट्रो का कर सकते हैं लोकार्पण। अक्टूबर में भी आसमानी आफत से लोगों को राहत नहीं। बिहार में भारी बारिश और वज्रपात से 15 लोगों की मौत। दार्जिलिंग में लैंडस्लाइड से कई लोगों की गई जान। हैदराबाद में भी सड़कों पर समंदर जैसे हालात।